Hello everyone, this is the second part in which we will discuss the main summary of the chapter, the journey. Earlier we have discussed the main points or important points of this story and about the writer. So the present story, the journey, is taken from the Mr. Au's collection of short stories entitled These Hills Called Home. Its span is a day and night. The story starts in the morning when Tenfula is about to think about her memories of her journey from the plains of Assam to her home in the Naga Hills. She is disturbed to think how swiftly the winter vacations of 2 months have elapsed, and she is undergone under a drastic change of environment. After undertaking her journey from her home to the foothill town of the Marian, she spends the night in the attic of a kind-hearted shopkeeper, and in the morning the girl observes the women who are cooking rice and curry. Here the writer highlights the interdependency among the group. The rice comes from each member of the party in the customary manner. The collection rice is cooked in a large common pot. She spends her night in the restless manner and eats voraciously. The young girl is worried about of her brothers sharing the collection of rice. The group cooks food for 2 meals, one to eaten before starting the journey, and another to be taken on reaching the middle point of the journey. While traveling, each member's basket contains salt, dry fish, soap, bottles of hair oil, and even kerosene oil for the lamps. In this way, the writer mentions that they purchase these items from the money that they earn by selling oranges, ginger, yam, and thyme special sticky rice. Thus, the economic hardship of the tribal people becomes self-reflective here. They don't have solid means of earning money. Here one may say that writer highlights the economic crisis of the tribal people. Subsequently, one may suggest that the economic crisis unites these people in a collaborative society. This follows that the story starts with the individual's memory, and here it becomes a tale of tribal group struggle. Next to the economic hardships, the writer focuses on the natural hardships that the members of tribal group undergoes. हम कहानी के बिगिनिंग में देखते हैं कि ये नागा ये दीज हिल्स कॉल्ड होम से ली गई है, जिसमें तेंसुला आओ डे नाइट का समय लेती है और मॉर्निंग में शुरू होती है. मॉर्निंग में तेंसुला अपनी ट्रैवल को शुरू करती है और ये नाइट तक चलती है. जब वो अपने घर पहुंचती है और यादों में खोई होती है, सोचती रहती है कि छुट्टी जो है विंटर वेकेशन इतनी जल्दी कैसे चली गई. वो फास्ट चेंजिंग एनवायरनमेंट में से गुजरती है अपने स्कूल के मरियानी कस्बे की यात्रा के दौरान, जो वो ऊपर एक शॉपकीपर की शॉप के अटिक में अपनी रात बिताती है. और जैसे ही मॉर्निंग होती है तो वो लोग वो जो ग्रुप है वो इकट्ठा एक ग्रुप है लोगों का, ट्राइबल लोगों का, जो इकट्ठा खाना बनाते हैं, चावल बनाते हैं और एक दूसरे पर ये लोग डिपेंडेंट है. ये चीज़ हमें देखने मिलती है. ये जो मंडली है, ये जो ग्रुप है, ये चावल, एक ट्रेडिशन है कि ये लोग मिक्स ग्रुप का प्रत्येक मेंबर एक कस्टम के थ्रू अपने राइस इकट्ठा करके देता है और उस इकट्ठे राइस को पकाया जाता है. और यहाँ पर हम देखते हैं कि लड़की को बहुत भूखी है तो वो खाना जब बनता है तो उसे बड़े टेम्पटेशन के साथ खाती है. और उसके भाई है वो जब अपने हिस्से का राइस देता है थोड़ा चिंतित है, थोड़ा सा परेशान है. दो वक्त का खाना बनता है, एक जो लोग अपनी यात्रा के बीच शुरू में खाएंगे और एक जब यात्रा के उनकी जर्नी मिडल तक कवर कर लेगी उसके बाद वो लोग खाएंगे. और हर एक सदस्य के पास कुछ सॉल्ट है, ड्राई फिश है, सॉप है और ऑयल उनके पास है. केरोसिन ऑयल भी उन्होंने लिया है लैंप में डालने के लिए. और इस तरह से राइटर हमें बताती है कि उन लोगों के पास ये जो पैसे आए हैं सामान खरीदने के, वो उन्होंने ऑरेंजेज को, जिंजर्स को, यम को और कुछ राइस वगैरह को बेचकर उन्होंने अरेंज किए हैं.
उनके पास कुछ हिली एरिया की हमें एक चीज़ दिखाई देती है कि उन लोगों के पास इकोनॉमिकली वो बहुत हार्डशिप से गुजर रहे हैं, उनके पास बहुत प्रॉब्लम्स है पैसे की, बहुत साधन नहीं हैं और ऐसे में आर्थिक तंगी दिख रही है हमें, और इसीलिए इस इकट्ठे होकर वो लोग ट्रैवल करते हैं। और जब हम देखते हैं कि जब ट्रैवल शुरू होती है तो ये जो ट्राइबल लोग हैं इनके स्ट्रगल की कहानी बताती है कि किस तरह से वो इकोनॉमिकल प्रॉब्लम से गुजरते हुए जाते हैं, और इसके अलावा भी नेचुरल प्रॉब्लम्स हैं उनका भी ये लोग सामना करते हैं। द नरेटर मेंशन दैट सच जर्नीज आर पॉसिबल इन द विंटर व्हेन द वाटर लेवल ऑफ हिल्स स्ट्रीम्स एंड रिवर्स इज लो। द विलेजर्स क्रॉस द रिवर्स इन ग्रुप्स सो दैट दे डू नॉट गेट स्वेप्ट बाय द रैपिड करंट्स ऑफ वाटर। सेकेंडली, अपार्ट फ्रॉम स्विफ्ट करंट्स ऑफ द रिवर, द फियर ऑफ टाइगर्स ऑल्सो लूम्स लार्ज ओवर द विलेजर्स, कीपिंग द इम्पेंडिंग डेंजर इन देयर माइंड्स। दे एस्पायर्स टू रिच होम्स बिफोर सनसेट। यहाँ पर दो चीज़ें राइटर हमें दिखाना चाहती है। फर्स्ट ये कि इन हिली एरियाज़ में, इन ट्राइबल एरियाज़ में, नॉर्थ ईस्टर्न में सर्दियों में यात्रा करना, ट्रैवल करना, जर्नी करना थोड़ा सा फिर भी इजी रहता है, क्योंकि जो रिवर्स हैं उनका फ्लो कम रहता है और जो तेज़ बहाव नहीं होता, तो ये लोग ग्रुप में एक दूसरे को पकड़ कर उसको क्रॉस कर लेते हैं। सेकेंडली, जो बात आती है कि जो रिवर्स में तेज प्रवाह है, उनका जो फ्लो है, उससे उन्हें डर बना रहता है और शाम से पहले वो लोग अपने घर पहुंचने की चिंता में भी रहते हैं, क्योंकि जंगल बहुत गहरे होते हैं, वाइल्ड एनिमल्स वहाँ पर होते हैं। तो ये दो तरह की प्रॉब्लम्स वहाँ पर हमें दिखाई देती हैं। वुमेन ऑफ द ग्रुप डू ड्रॉप सम पीसेज ऑफ मील एंड राइस ऑन द लीफ प्लेट ऑफ द यंग गर्ल, देयरफॉर शी हैज़ अबंडेंट अमाउंट ऑफ राइस एंड मैनी पीसेज ऑफ मील। आफ्टर ईटिंग द फूड दे एंटर द रिवर फॉर द अदर्स, द वाटर इज कीप नी डीप बट द वाटर रीचेज अप द आईब्रोज ऑफ थिनुला। शी इज़ टेकन टू अदर बैंक ऑफ द रिवर बाई हर ब्रदर एंड अनदर मैन, बट द डिफिकल्टीज डू नॉट एंड हियर। द रोड इज इक्वली डिफिकल्ट टू ट्रेवल ऑन, बींग टोटली टायर्ड शी सिट्स ऑन इट्स स्टोन step and starts crying. Meanwhile, others go far ahead of them. The brother becomes worried to think that the dangers of the jungle. She struggles over each step and finally reaches the village. In the morning, she finds that one of her feet is swollen badly. Subsequently, she is not able to walk properly for one week. नेक्स्ट हम देखते हैं कि समूह में बहुत सारी लेडीज़ हैं जो अपने खाने का जो मीट है, राइस है, उस लड़की को देती हैं और तिनुला उनको खा लेती है। इसके बाद ये लोग नदी क्रॉस करते हैं और नदी क्रॉस करते हुए जो बड़े लोग हैं उनके नीडी वाटर आता है, उनके घुटनों तक पानी आता है, और तिनुला बिकॉज वो एक चाइल्ड है, बच्ची है, तो उसको एक उसका ब्रदर और उसका एक आदमी है जो उसको पकड़ कर और नदी पार कराते हैं, क्योंकि उसकी पलकों तक पानी पहुँच रहा था, और इस तरह से वो नदी पार कराते हैं। जब यात्रा बहुत डिफ़िकल्ट है, तो इन्होंने चलने में डिफ़िकल्टी महसूस करती है, वो एक पत्थर पर बैठकर रोना शुरू कर देती है, और तब तक बाकी लोग थोड़ा आगे निकल जाते हैं। उसका जो भाई है वो परेशान हो जाता है, क्योंकि उसे पता है जंगल में कैसे कैसे डिफ़िकल्टीज़ होने वाली हैं। सो वो उसको जल्दी से चलने के लिए प्रेरित करता है, और जब तक वो एक गाँव में पहुँचते हैं तो उसे लगता है कि उसका एक वन फुट इज स्वॉलन, एक पैर सूज गया, और एक हफ्ते तक वो चल नहीं पाती, असमर्थ हो जाती है चलने में। द गर्ल reminded of these difficulties because today she has to repeat the same journey for her village to school. In the morning, her aunt prepares a simple meal. After eating, both Tirunal and her cousin starts their journey. She faces great difficulties while climbing down the narrow perpendicular steps of the hilly area. She is wearing a pair of shoes given to her by a senior at the school hostel. Commenting indirectly on the poverty of Tinula's narrator utters, this was the first decent pair of shoes she has had since her parents died, and she has had been sent to missionary school to continue her studies there. हम देखते हैं कि लड़की को आज फिर से स्कूल जाते हुए भी फिर से वही यात्रा, बहुत मुश्किल यात्रा पूरी करनी है। उसकी आंट खाना बनाती है, और तीनों और उसका जो कज़िन है, चचेरा भाई है, वो यात्रा शुरू कर देते हैं। जब वो नेहरू पाथ से गुजर रहे होते हैं
पहाड़ी के क्षेत्र से, तो हम देखते कि यहाँ पर नरेटर मेंशन करते कि लड़की ने कुछ शूज़ पहने हुए, एक शूज़ पेयर ऑफ शूज़ है उसके पास, और ये शूज़ उसके किसी सीनियर ने दिए हैं। यहाँ पर उसकी गरीबी का जिक्र करने के लिए नरेटर जो लैंग्वेज यूज करती है वो कहती है कि कितना मुश्किल था एक ऐसे जूते के जोड़े में यात्रा करना जो उसके पैरों के आकार से बड़ा है, और इसलिए उसने इसे पैरों से उतार दिया और इसके फीतों के साथ इकट्ठा करके बांध देती है और इनको माला की तरह अपनी गर्दन में पहन लेती है। और ये पेयर ऑफ शूज़ फाइनेस्ट शूज़ था जो उसने अपने पेरेंट्स की डेथ के बाद कभी पहना था। सो दिस वॉज द इकोनॉमिक कंडीशन ऑफ दिस